السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة مدمن الخمر والعاق لوالديه والديوث الذي يقر في أهله الخبث وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام إن المؤمن يغار وإن الله يغار وإن من غيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آج کی اس عظیم الشان دعوت حق کانفرنس کے قابل احترام صدر محترم، کانفرنس کے معزز مقررین، خطبہ اسٹیج پر تشریف فرما، شہر بمبئی اور اطراف سے تشریف لائے ہوئے معزز مکرم علماء کرام، مہمانان گرامی قدر، آپ تمام قابل احترام حاضرین، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، قابل احترام ماں اور بہنوں، عزیز بچوں، دیوس کون؟ آج کے اس اجلاس کا، آج کے اس کانفرنس کا ایک عنوان ہے دیوس کون. یہ اصل میں بہت ہی عظیم الشان عنوان ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے اس عنوان کو اخذ کیا گیا ہے، لیا گیا ہے. دیوس کے سلسلے میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو بات بیان فرمائی ہے، باختصار اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث آپ کے سامنے میں پڑھ کر اس کا ترجمہ کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا ثلاثۃ قد حرم اللہ علیہم الجنہ، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت حرام کر دی ہے. بعض روایتوں میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تین قسم کے لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. تیسری روایت میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تین قسم کے لوگ کبھی بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے. یہ وعید کا انداز اللہ کے نبی علیہ السلام نے استعمال فرمایا، دھمکی کا، وعید کا. جو لوگ اس کو حرام سمجھتے ہوں لیکن غلطی کرتے ہوئے یہ کام کر رہے ہوں جس کا تذکرہ آگے آ رہا ہے، تو ایسی صورت میں ان کے لیے وعید ہے، دھمکی ہے. اور اگر کوئی اس جرم کو جس کا تذکرہ آگے آ رہا ہے، جن جرائم کا تذکرہ حدیث میں آ رہا ہے، ان جرائم کو حلال سمجھ کر کے کر رہا ہو تو واقعی اس کے اوپر جنت حرام ہوگی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ جہنم میں داخل ہو جائے گا. اس طرح سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں کا خلاصہ ہے. آپ فرماتے ہیں مدمن الخمر، شراب کا رسیا، شراب کا عادی، جس کو ہم پیکل کہتے ہیں، ہمیشہ نشے میں ہی دھت رہے، نشے میں ہی ڈوبا رہے اور ہمیشہ اسے لت لگی رہے اور وہ نشے کا ہی استعمال کرتا رہے، اسے کھائے، اسے پیے، اسے سونگھے، اسے چوسے، اس کا ٹیبلٹ استعمال کرے، یا مثال کے طور پر اس کو انجیکشن کی شکل میں لے، جیسے تیسے بھی نشے کا استعمال کرے. کیونکہ آج کل ساری چیزیں ڈیولپ ہو گئی ہیں، اس لیے کبھی کبھی مسئلے کو سمجھنے میں خلط ملط ہو جاتا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ وہی شراب حرام ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی. نہیں، جہاں نشہ ہے وہاں حرمت ہے، کم ہو، زیادہ ہو، شکل کچھ بھی ہو. تو مدمن الخمر، جو شراب کا عادی ہے، ہمیشہ شراب استعمال کرتا، ہمیشہ نشے کا استعمال کرتا ہے، نمبر ایک. نمبر دو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والعاق لوالدیہ، اور اپنی والدین کی نافرمانی کرنے والا، ان کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا، جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدین کے تئیں ذمہ داریاں دی ہیں اس کے خلاف وہ ان کے ساتھ برا سلوک کرنے والا، یہ دوسرا شخص ہے. ایسے ہی تیسرا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والدیوس، اور دیوس بھی ان لوگوں میں سے ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے جنت حرام کر دی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا دیوس کون ہے، اور جو آج کا عنوان ہے آپ کے سامنے دیوس، اس کی یہی حدیث ہے جس کی بنیاد پر یہ عنوان منتخب کیا گیا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا دیوس پر بھی جنت حرام ہے. دیوس وہ ہے جو اپنے بال بچوں میں،
अपनी बीवी के पास, अपने बाल बच्चों के पास, अपनी बेटियों के पास, अपनी बहनों के पास, अपने अहले खाना में कोई खबस देखे, बेहयाई देखे, बदकिरदारी देखे, जिनाकारी देखे, उसके मुकदमात देखे, बेपर्दगी देखे, या आजकल जो बहुत सारे फितने हैं उनमें से कोई चीज़ देखे पाए लेकिन उसे बरकरार रखे, उस पर डांटे नहीं, उसे तोड़कर फेंक ना दे, उस पर उसका गुस्सा भड़क ना जाए, उस पर उसकी आंखें सुर्ख ना हो जाएं, और वो उसके सिलसिले में उसके सर पर, उसके कान पर चू तक ना रेंगे, बल्कि वो बेगैरत बना रहे, ऐसे शख्स को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसी को दयूस कहा जाता है। और दयूस भी उन तीन लोगों में से है जिन पर अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत हराम कर दी है। दयूस का माना समझ में आ गया, यानी इसका मतलब वो बेगैरत इंसान है, अपने बाल बच्चों में बीवी है, बेटी है, बहन है, घर की औरतें हैं या और भी जो मुताल्लिकीन हो सकते हैं उनके दरमियान वो बेहयाई देखता है, गंदगी देखता है और मुख्तलिफ अंदाज के शर को, फसाद को देखता है, लेकिन उसे कोई फिक्र नहीं है। बाद रिवायत में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी और बकिया जो आपने बताया वो तो समझ में आ गया, लेकिन ये दयूस जो आपने फरमाया, अल्लाह के नबी ये दयूस का माना समझ में नहीं आया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दयूस उसे कहते हैं जो उस बात की परवाह ना करे कि उसके घर में क्या हो रहा है, उसके घर में क्या आ रहा है, उसकी बीवी क्या कर रही है, उसकी बेटियाँ क्या कर रही हैं, उसके बच्चे क्या कर रहे हैं, उसके घर के अफराद क्या क्या कर रहे हैं, उसे कोई परवाह ना हो, खैर आ रहा है, शर आ रहा है, बेहयाई आ रही है, बदकिरदारी आ रही है और मुख्तलिफ अंदाज के फसादात के असबाब वसाइल आ रहे हैं, गलत नाजायज किस्म के ताल्लुकात हो रहे हैं, मुख्तलिफ अंदाज का शर जो समाज में आज में दिखाई दे रहा है, मेरे भाइयों ये सारी चीजें दिखाई दें या इनमें से कोई चीज ला युबाली, उसे कोई परवाह ना हो, तो ये है दयूसियत। इसका माना क्या है, यानी बेगैरत इंसान हो जिसे गैरत ना आए, जिसके हमीयत ना हो, जिसे इस बात की परवाह ना हो कि मेरे बच्चे कहां जा रहे हैं, मेरे घर का माहौल खराब हो रहा है, इसकी परवाह ना करने वाला दयूस है, इसे बेगैरत कहते हैं, इसी को दयूस कहते हैं। इसके बिलमुकाबिल गैरत है, इसके बिलमुकाबिल मेरे भाइयों हमीयत है, जो अल्लाह तबारक व तआला ने एक मोमिन के दिल में जिसकी फितरत सलीम होती है उसे अल्लाह तबारक व तआला गैरत अता फरमाता है। वो शिर्क नहीं देख पाता, वो कुफर नहीं देख पाता, वो बिदात नहीं देख पाता, वो मुहर्रमात नहीं देख पाता, वो जिनाकारी बदकारी नहीं देख पाता, जिनाकारी बदकारी के असबाब वसाइल को नहीं देख पाता। मेरे भाइयों ऐसे शख्स को गयूर कहते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन अल्लाह यगार व इन मुमिना यगार, मोमिन को गैरत आती है, अल्लाह तबारक को ताला भी गैरत करता है, यकीनन अल्लाह की गैरत उसके शाया निशान है और एक मोमिन की बंदे की गैरत उसके शाया निशान है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मोमिन की गैरत यह है कि अगर कोई शख्स हराम काम करे जिसे अल्लाह ने अपनी किताब में हराम किया है, नबी ने अपनी सुन्नत में हराम किया है, उस हराम का इर्तिकाब करे तो अल्लाह तबारक ताला को गैर आती है कि इस पर पाबंदी लगाई गई, इसको बैन लगाया गया, इसे नहीं करना है लेकिन फिर भी इंसान कर रहा है, तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला को गैरत आती है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, अब ये जो उनवान आपके सामने है कि दयूस कौन है, इसका जवाब तो सरसरी आ गया और जामे जवाब जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकला, जो अपने घर बार में शर को, फहाशी को, बुराई को, खबासत को, जिनाकारी, बदकारी और दीगर सारी चीजों को, उसके असबाब को, मुकदमात को देखे लेकिन उस पर उसी गैरत ना आए, डांट डपट ना करे, मारपीट ना करे, तोड़ करके उखाड़ करके फेंक ना दे और उसका रिएक्शन ना हो, ऐसा शख्स दयूस है, बेगैरत है। हमें अल्लाह तबारक व तआला ने एक मोमिन होने की हैसियत से फितरी तौर पर गैरत अता फरमाई है। हमारे अंदर जो गैरत अल्लाह ने रखी है उस गैरत के अंदर एक हया की भी गैरत है। हमारे अंदर हया है, हमारे अंदर पाकदामनी है, हमारे अंदर इफ्फत है, हमारे अंदर हिशमत है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी बुनियाद पर मोमिन को ये शान अता फरमाई है और ईमान के साथ हया को जोड़ दिया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन्नल हया वल ईमान कुरीना जमीअन, ईमान को हया को साथ में रखा गया है, एक के जाने से दूसरा चला जाएगा, अगर ईमान गया तो हया खत्म और अगर हया चली गई तो ईमान भी खत्म, ईमान के जाने से हया चला जाएगा और हया के जाने से ईमान चला जाएगा, तो हया और ईमान लाजिम मलजूम है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, अब आइए जरा देखते हैं कि दयूस कौन है, अपने समाज पर, अपने मुल्क वतन पर, अपने घर बार पर, अपने हालात पर जरा एक नजर डाल करके देखें दयूसियत किसे कहते हैं और
हालात कैसे हैं। मैं आपके सामने एक दो बातें सिर्फ और सिर्फ अर्ज करना चाहता हूं, ये बिल्कुल मुख्तसर खिताब है। दरअसल मैं कोशिश करूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को सबसे पहले इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और उसके बाद ये बात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जहां तक पहुंचे, सबों को अल्लाह अज़्ज़ा व जल इससे इबरत और नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आज मीडिया के दौर में मीडिया का रास्ता हर तरह की दयूसियत का रास्ता बनता जा रहा है, गैरत मरती चली जा रही है, बेहयाई बेगैरती का ऐसा लगता है तूफान खड़ा है, लानत बरस रही है। इल्ला मन रहीम अल्लाह, जानते हुए न जानते हुए तरक्की के नाम पर देखा देखी फितनों में मुब्तला होने के नतीजे में, और तरक्की के नाम पर खास तौर पर यह मसला बहुत तेजी के साथ चल रहा है। मैं अर्ज करूं मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर गयूर थे। गयूर, जो अपने घर में बुराई देखे वो दयूस है, जन्नत हराम है उसके ऊपर। हम जिस नबी के उम्मती हैं, जिसकी बुनियाद पर ईमान का दावा करते हैं, मेरे भाइयों अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर में हैं। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की बेटी ज़ैनब, जो अबू सलमा से थी, वो घर के अंदर मौजूद हैं। वाकया बयान करती हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम घर में तशरीफ लाए, हुजरे उम्मे सलमा में आप तशरीफ फरमा थे, हम भी थे, हमारी माँ हजरत उम्मे सलमा भी थी, सब लोग मौजूद थे, और हमारे दरमियान एक मुखन्नस, मुखन्नस जिसको हम लोग हिजड़ा कहते हैं, हिजड़ा कहते हैं, एक हिजड़ा भी मौजूद था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इस पर कोई परवाह नहीं करते थे, इस माने में कि वो हिजड़ा है, यानी उसके अंदर जनानापन, निस्वानियत, औरत की तबीयत और फितरत गालिब है, इसलिए औरतों के बीच में अगर आकर के बैठता है तो कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं है। अगर औरत की ही फितरत है, औरत की फितरत लेकर के औरत के बीच में बैठे तो कोई बड़ा मसला नहीं है औरतों के बीच में। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इसी एतबार से उस पर सख्ती नहीं की थी, वो आता जाता था, कभी आता बैठता बातचीत करता निकल जाता। लेकिन एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, रिवायत सही मुस्लिम वगैरह की और दीगर किताबों के अंदर भी मौजूद है, आया वो बैठा हुआ था, बात करते करते उसने कुछ ऐसी बात कह दी जिससे पता चला कि उसके अंदर तो मर्दानगी पाई जाती है, उसके अंदर तो मर्दाना शहवत पाई जाती है। उसने कहा, कल तुम लोग ताइफ की जंग करने के लिए जा रहे हो, अगर ताइफ को तुमने फतेह कर लिया तो बता देता हूं मैं तुमको, एक गैलान की बेटी है ताइफ के अंदर, एक गैलान की बेटी है जो ऐसी ऐसी है, उसका जिस्म ऐसा है, उसका हुलिया ऐसा है, उसका पेट ऐसा है, उसकी पुश्त ऐसी है। उसने कहा, तुक बिलू भी अरबैन व तुद बिलू भी समान, उसकी सिलवटें, जिस्म के ऊपर जो सिलवटें होती हैं ना मोटापे की वजह से, कहा जब वो आगे से आती है तो उसके चार परत दिखाई देते हैं, और जब पीछे से देखोगे तो दाएं बाएं उसको चार चार आठ दिखाई देते हैं। ये बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनी तो आपको एहसास हो गया, आपके कान खड़े हो गए, अरे मैं तो इसको समझता था कि इसके अंदर निस्वानी फितरत है, ये तो मर्दाना फितरत का है, औरतों के बीच में बैठ करके हमारी बहन को, हमारी बेटी को, हमारी बीवी को खराब कर सकता है, उनके अंदर शहवत के जज्बात पैदा कर सकता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, निकल जा यहां से, निकल जाओ। अल्लाह के नबी ने निकाला और आपने अपनी अहले खाना से कहा, ला यदखुलन्ना अलैकुन हाजा, ये आज की तारीख से कभी तुम्हारे घर में हरगिज दाखिल ना होने पाए, निकालो इसे। ऐसे अल्लाह के नबी ने औरों को भी निकाला, ऐसे ही हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने फला को निकाला, न जाने कई को निकाला। ये है गैरत, और अगर न निकाला जाए, नजरअंदाज कर दिया जाए, उसे हल्के में ले लिया जाए, तो इसी को दयूसियत कहा जाता है। आज हमारे समाज का क्या हाल है मेरे भाइयों, हमारे समाज का क्या हाल है? हमारा घर, हमारे घर के अंदर मोबाइल, हमारे मोबाइलों के अंदर तस्वीरें, हमारे मोबाइलों के अंदर वीडियोज, हमारे मोबाइलों के अंदर सोशल मीडिया के रास्ते, और क्या क्या बात होती है, क्या क्या देखा जाता है, क्या क्या सुना जाता है, कैसी कैसी चीजें घरों के अंदर उसके असरात के नतीजे में दिखाई देती है। हमारा समाज कैसा होता जा रहा है मेरे भाइयों? हमारा घर, हमारी बहन क्या करती है, हमारी बेटी क्या करती है, हमारे घरों में क्या कुछ देखा जाता है, हम नहीं फिकर करते हैं। और हालात समाज के जब हम देखते हैं तो मुस्लिम समाज का और खास तौर पर जिम्मेदारों का सर शर्म से झुक जाता है। हमारी बेटियों के रिश्ते बगैर वली के न जाने किस किस के साथ हो रहे हैं, यह उसी दयूसियत का नतीजा है जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ऐसे शख्स पर जन्नत हराम है, ऐसे शख्स पर जन्नत हराम है। यह नतीजा कहां से आ गया, कहां से यह लानत मुसलमानों के घरों में आई,
मेरे भाइयों, कभी तसव्वुर नहीं कर सकता है कोई, आज माजी करीब के अंदर अगर आप जायजा लेकर के देखें तो लोग हम आप भी कहते थे, हमारे बड़े हमको समझाने के लिए कहते थे तुम्हें गैरत नहीं आती है, इतने बेगैरत हो क्या तुम, ये काम जो करते हो समाज के अंदर गली के अंदर करते हो, क्या अपनी बहन के साथ कर सकते हो, क्या अपनी बेटी के साथ कर सकते हो, क्या तुम्हारी बहन बेटी के साथ कोई ऐसी बात कहे, उनके साथ ऐसा रवैया रखे तो तुम बर्दाश्त कर सकते हो? हमें गैरत दिलाने के लिए हमारे घर का हवाला दिया जाता था, हमारी मां बहन बेटी को पेश किया जाता था कि तुम्हारी गैरत कहां चली गई, ये काम तुम यहां देखते हो करते हो तो क्या तुम अपने घर वालों के बारे में इसे बर्दाश्त कर सकते हो? अल्लाह की कसम है, ऐसा लगता है धीरे धीरे वो गैरत सर्द पड़ती जा रही है, बेगैरती आ रही है, दयूसियत आ रही है। हम अपने बच्चों को न जाने क्या क्या सुनते हुए देखते हैं, न जाने क्या क्या मुशाहदा करते हुए देखते हैं, नजरअंदाज कर देते हैं बच्चे के नाम पर, हालात के नाम पर। क्या कर सकते हैं, उम्र है, सारा जमाना इसी में मुब्तला है, तो हम क्या कर सकते हैं? इस तरह से हमने नरमी की, हमने दयूसियत का सबूत दिया, हमने बेगैरती का सबूत दिया। इल्ला मन रहिम अल्लाह, इस्तिस्ना बाकी है, अल्लाह तबारक व तआला के बंदे जरूर मौजूद हैं ऐसे भी जिनके यहां गैरत है, जिनकी अहमियत है, जो दयूसियत के करीब भी नहीं फटकते मेरे भाइयों। लेकिन हालात आम तौर पर क्या है, आम तौर पर हमने अर्ज किया मुसलमानों की बहन बेटियां गैरों के साथ बिला वली के कोर्ट मैरिज करके अपनी जिंदगी गुजार रही हैं, हरामखोर मौलियों के निकाह पढ़ा देने के नतीजे में, हजार दो हजार रुपए के बदले में निकाह पढ़ा देने के नतीजे में वो घर बसा ले रही हैं। यही नहीं, गैर मुस्लिमों के साथ भी मुसलमानों की बच्चियां जाना गवारा करती हैं, इर्तिदाद की लहर चल रही है। हमारे समाज का हाल ये हो गया है मेरे भाइयों, यह है बेगैरती, यह है दयूसियत, जिसका एक ऐसा नमूना आज समाज में सुनने और देखने को आ रहा है कि हमारा सर शर्म से झुक जाता है। हम रिपोर्टें पढ़ते हैं, हम इंटरव्यू सुनते हैं, हम बयानात सुनते हैं, हम गैर मुस्लिमों के नाम अपनी माओं के साथ, बहनों के साथ, बेटियों के साथ जब जुड़ा हुआ देखते हैं तो फिर हमारे हमारे हमारी हया, हमारी शर्म का जनाजा निकल जाता है, क्या करें? लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये नतीजा कैसे आ गया, ये अंजाम हमारे समाज का ऐसे कैसे हो गया मेरे भाइयों? तो ये है बेगैरती, ये है दयूसियत, जिसके नतीजे में आज हमारे समाज का ये हाल है। और हम क्या करें, कितनी बेपर्दगी है, कितनी बेहयाई है। हम देखते हैं कि हमारी बच्ची, हमारे घर की औरत, हमारे घर की कोई लड़की मेरे भाइयों कॉलेज जाती है, दोस्तों के साथ जाती है, दोस्तों के साथ जाना है, दोस्तों के साथ आना है, और वो उसी को हम हिमायत करने वाला, सपोर्ट करने वाला, निगरानी करने वाला समझ लेते हैं कि ये तो घर का है, घर का बच्चा है, आता है जाता है, बचपन से इसके आने जाने का सिलसिला जारी है, इसके बारे में क्या शक करना, इसके बारे में क्या गलत सोचना, ये तो गलत बात हो जाएगी। इस तरह से हम लोग नरमी से, हमारा रवैया यही जो नरमी है ना, नरमी, ये जो दयूसियत है, ये दियासा जो होता है नरमी के माने में आता है, और यहीं से ये लफ्ज निकला है, इतनी नरमी कि अल्लाह तबारक व तआला के दीन पामाल हो जाए, हया पामाल हो जाए, इज्जत जाए हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है, याद करो, अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया था, और जो अल्लाह के नबी ने गैरत का सबूत दिया था ना, बेगैरती से पाक, दयूसियत से पाक आपने तरबियत की थी, उसका नतीजा क्या है, लंबी फहरिस्त है, लंबी दास्तान है, उसका तस्किरा नहीं किया जा सकता। हजरत फातिमा को देखो, इतनी हयाबाज, इतनी पाक दामन कि उन्होंने कहा कि जब मैं देखती हूं कि जब मर्दों की, औरतों की लाश को, जनाजे को दफनाने के लिए कब्रिस्तान ले जाया जाता है तो जो उसके जिस्म पर चादर ओढ़ाई जाती है, चादर ओढ़ाने के नतीजे में उसके जिस्म का ऊंच नीच दिखाई देता है। ऐ अस्मा बिनते उमैस, मुझे फिक्र है कि मैं जब मर जाऊंगी मुझे भी इसी तरह से उसी तख्त पर लिटाकर, चादर डालकर कब्रिस्तान मर्द अपने कांधों पर लाद कर ले जाएंगे। दुनिया मेरी मौत के बाद मेरे जिस्म के ऊंच नीच को देखेगी, मुझे हया आती है, मुझे शर्म आती है कि भला मैं कैसे बर्दाश्त कर पाऊंगी अगर मैं जिंदा रहूं, तो मैं मरने के बाद भी बर्दाश्त नहीं करती, यह बताओ कि इसका कोई हल है कि नहीं है? मैं मरने के बाद भी गवारा नहीं कर सकती कि मेरे जिस्म का ऊंच नीच कोई चादर के ऊपर से समझ ले। मेरे भाइयों, ये तरबियत का नतीजा था जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने गैरत वाली तरबियत दी थी अपनी बेटी
बेटियों को, अपने बच्चों को। ऐसे ही मेरे भाइयों, अम्मा आयशा को देखो, अल्लाह के नबी की वफात हो गई, आप अपने कमरे में जाती है क्योंकि वो शौहर है, नबी है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम। आपकी वालिद अबू बकर की वफात होती है, घर में जाती है बेफिक्र, क्योंकि वो आपके वालिदे मोहतरम हैं। लेकिन हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु, आपकी इजाजत लेकर के आपको दफना दिया जाता है। वफात के बाद अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, जब तक मेरे अब्बा दफन थे, मेरे शौहर दफन थे, तब तक मुझे घर में जाने में कोई फिक्र नहीं होती थी, मैं जैसे तैसे घर में चली जाया करती थी। लेकिन जब से उमर बिन खत्ताब को मेरे हुजरे में, मेरे बाप के बगल में पहलू में दफन कर दिया गया है, सिद्दीक कायनात के बगल में रजी अल्लाह अन्हु अजमईन, तब से मुझे अपने घर में जाने में शर्म आती है कि इस घर में एक मेरा बाप है और मेरे नबी है, मेरे शौहर है, लेकिन तीसरा आदमी मेरा महरम नहीं है। वफात के बाद की बात हो रही है मुसलमानों, मरने की बात हो रही है। हमारी माए बहनें मौजूद हैं, मरने के बाद इतनी गैरत और हया का आलम दुनिया कोई मिसाल पेश नहीं कर सकती है। और आज हालत हमारी ये है मेरे भाइयों कि हमारे घरों का क्या हाल है। मैं तबसरा करूं तो बात लंबी हो जाएगी और वक्त नहीं है, जिम्मेदारान काफी उलझन में हैं क्योंकि वक्त की किल्लत है, और मुकर्ररीन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उलमाए किराम बड़ी तादाद में तशरीफ फरमा है। मैं मेहमानों के लिए वक्त फराहम करने की गरज से अपनी बात को यूं ही नाकिस छोड़ करके जा रहा हूं। किसी और मौके पर इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस पर तफसीली गुफ्तगू की जाएगी। मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें और आपको खयूर बनने की तौफीक अता फरमाए। माँ गैरत हो उसकी बेटियां गैरतमंद हो, बाप गैरत हो उसकी औलाद, उसके अहले खाना गैरतमंद हो, क्योंकि वो आइडियल है, वो वली अम्र है अपने घर का, जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के वली थे, जिम्मेदार थे, और आप तो पूरी उम्मत के निगरान थे मेरे भाइयों। इसलिए हमें चाहिए कि हम दयूसियत से अपने आप को बचाएं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जो लानत की बातें बयान की गई, अजाब की बात बयान की गई, वो तो अपनी जगह पर कायम ही है। अगर हम उम्मत के उलमा और फुकहा की बातें अगर पढ़ें तो ऐसे लोगों की गवाहियां भी कबूल नहीं करते थे। बेगैरत आदमी है, इसके घर का हाल इतना बुरा है, इसकी बच्चियों का, इसकी बीवियों का हाल इतना खराब है, ऐसे आदमी की गवाही कैसे कबूल की जा सकती है। ये सूरत हाल थी मेरे भाइयों। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक तआला हमें गैरतमंद बनने की तौफीक अता फरमाए, हमें दयूसियत से, बेगैरती से, बेफिक्री से, बेतवज्जुही, बेतनाई से और आज़ाद रवि से अल्लाह तबारक तआला बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।